क्रॉस ट्रैक की एक और वीडियो में खुशामदीद। एक और नई बिल्ड के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ, जुनैद चौधरी। इसमें जो केसिंग यूज़ की गई है, सबसे पहले केसिंग से स्टार्ट करूँगा क्योंकि केसिंग आपके सारे पैसे पूरे कर देती है अगर आपके पास इस तरह की केसिंग हो। अब ये जो केसिंग है ये है CMT 510। इसकी जहाँ तक प्राइस की बात है, प्राइस है 12,500 रुपये और मैंने अभी तक ऑनलाइन मार्केट चेक नहीं की है। ये मार्केट, मैं ऑफलाइन मार्केट की बात कर रहा हूँ। जैसे कि आप शॉप पे जाते हैं तो वहाँ से जो आपको प्राइस मिलती है वो ये मिल रही है 12,500 रुपये। तो हो सकता है आपको ऑफलाइन सस्ती भी मिल जाए, हो सकता है कि महंगी भी मिल जाए, लेकिन केसिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आप देख सकते हैं कि RGB फैंस इसके अंदर मौजूद हैं और वो भी 4। फ्रंट के ऊपर ग्लास मौजूद है, राइट साइड के ऊपर ग्लास मौजूद है और लेफ़्ट साइड के ऊपर भी ग्लास मौजूद है। देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है और यहाँ तक कि इसके ऊपर बटन भी मौजूद है RGB लाइट्स वाला, जिसको आप प्रेस करके RGB लाइट्स को चेंज कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। और इतने ज़्यादा कलर कॉम्बिनेशन हैं, मैंने अभी तक गिने नहीं हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा कलर कॉम्बिनेशन हैं। 5, 10, 8, 10 तो लाजमी कॉम्बिनेशन हैं जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। अब मैंने जो कॉम्बिनेशन रखा हुआ है वो ये रखा हुआ है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ऊपर की तरफ इसके अंदर USB भी मौजूद हैं, 2 USB आप इसके अंदर लगा सकते हैं। उसके बाद पावर बटन है, रीसेट बटन है, ऑक्स भी आप लगा सकते हैं, यानी कि हेडफोन लगा सकते हैं, माइक लगा सकते हैं। बहुत अच्छी केसिंग है। केसिंग का मॉडल नंबर है CMT 510+। उसके बाद जो मेन चीज़ आती है आपके PC बिल्ड में। अब ये जो PC बिल्ड है ये एक न्यू PC बिल्ड है और मैंने कोशिश की है कि कम से कम प्राइस में बिल्ड बनाया जा सके, लेकिन आपकी वो बेसिक ज़रूरतों को भी पूरा करे। बेसिक इस तरह की आप गेमिंग भी उसके ऊपर कर सकते हो, एडिटिंग भी कर सकते हो, स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो, प्रीमियर चलाना है, आफ्टर इफेक्ट्स चलाना है, तो आपको कम से कम वो स्मूथ एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर सके। तो इसके अंदर जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने सेलेक्ट किया है वो किया है ASUS का प्राइम B450MA। अब इसी के अंदर एक और वर्जन भी आता है जो कि इससे थोड़ा सा बड़ा बोर्ड है। जहाँ तक इस बोर्ड की बात है वही है, ऑलमोस्ट आपको 17 या 18,000 रुपये में बोर्ड आराम से मिल जाएगा। हाँ, ये बात आपने ध्यान रखनी है इस बात का कि डॉलर की प्राइस इस वक्त क्या चल रही है। 154 रुपये आई थिंक डॉलर चल रहा है इस टाइम। अब वो 100 रुपये वाली बात नहीं रही, तो ऑटोमेटिकली आपकी प्राइसेस भी बढ़ जाती हैं। जहाँ तक इस बोर्ड की बात है तो बोर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छा बोर्ड है, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है क्योंकि ये AMD को भी सपोर्ट करता है, उसके साथ साथ ये सपोर्ट करता है 4 इसके अंदर रैम की आप स्लॉट्स लगा सकते हैं। और जो इसमें मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगी है वो ये लगी है कि इसके अंदर आप जो रैम यूज़ कर सकते हैं वो है DDR4 और वो भी 3466 तक आप इसके अंदर रैम यूज़ कर सकते हैं, यानी कि 2133, 2400, 2666, 2800 ऑल द वे अप टू 3466 तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दूसरा इसके अंदर आप M2 यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ अभी कि इसके अंदर जो मैंने M2 यूज़ किया उसके अलावा 2 इसके अंदर आप कार्ड लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा बोर्ड है, ASUS का बोर्ड है। फ़ैन और टेम्परेचर वगैरह भी आपको अच्छे तरीके से दिखा रहा होता है। और ख़ासकर बात यह है कि AMD को ये सपोर्ट कर रहा होता है। अब इंटेल को तो सपोर्ट करने वाले हमने बोर्ड देखे हैं कि इंटेल तो हर जगह पे फिट हो ही जाता है, लेकिन AMD में थोड़ा सा ये आता है कि आपको देखना पड़ता है कि सपोर्ट करेगा। उसके अलावा 2 USB हैं 3.1 सेकंड जनरेशन की, 6 USB हैं 3.1 फर्स्ट जनरेशन की। ओके, तो इस बोर्ड के अंदर USB Type-C मौजूद नहीं है, लेकिन इसी तरह का सेम बोर्ड, इससे थोड़ा सा बड़ा बोर्ड आता है, वो भी इसी तरह B450, लेकिन एंड में शायद प्राइम या कुछ और उसके लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, अभी मुझे याद नहीं है। इसके आगे तो A का वर्ड यूज़ किया गया है। तो उसके अंदर आपको USB Type-C भी देखने को मिलती है जो कि इसके अंदर नहीं है, लेकिन इसके अंदर आप यूज़ कर सकते हैं USB 3.1 सेकंड जनरेशन तक आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं, जो कि अगर आप इसके अंदर M2 यूज़ करते हैं तो 32 GB पर सेकंड तक आपको स्पीड प्रोवाइड कर सकते हैं। बहुत अच्छा बोर्ड है। आपको डेफिनेटली अगर आप अच्छे बिल्ड के साथ जाना चाहते हैं तो मिनिमम आपको इस बोर्ड के साथ जाना चाहिए। इस बिल्ड के अंदर जो आपका नेक्स्ट कंपोनेंट आता है जो कि मैंने यूज़ किया है वो है AMD का Ryzen 5 3600 प्रोसेसर। इसके अंदर मैंने यूज़ किया है, जिसकी प्राइस है 35,000 रुपीज़। कम या ज़्यादा आप मार्केट में चेक कर सकते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन आपको कितनी मिलती है। इसको यूज़ करने की बेसिक वजह यह है कि इसके अंदर 6 कोर और 12 थ्रेड्स मौजूद हैं। 3.6 तक ये बेसिक स्पीड आपको प्रोवाइड करता है और 4.2 तक मैक्स बूस्ट आपको प्रोवाइड करता है। लेकिन अगर आप इस प्रोसेसर के साथ जाते हैं तो इसके अंदर आपको शेयर्ड ग्राफिक कार्ड नहीं मिलेगा, यानी कि जो प्रोसेसर के अंदर ग्राफिक कार्ड मौजूद होता है वो नहीं मिलेगा। आपको अलग से अपना ग्राफिक कार्ड लगाना पड़ेगा, जो कि मस्ट है, ज़रूरी है। अगर आप नहीं लगाएंगे तो ये आपको परफॉर्मेंस प्रोवाइड नहीं करने वाला, क्योंकि ये बेसिक
बोर्ड है, बेसिक प्रोसेसर है। और जहाँ तक बात है इसकी कैशियर की, तो कैशियर है 35 MB कैशियर है और अनलॉक वर्जन है, यानी कि आप इसको ओवरक्लॉक कर सकते हैं। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि अगर आपका कूलर अच्छा लगा हुआ है, जो कि इसके साथ बेसिक कूलर आता है वो नहीं, अगर अच्छे वाला कोई कूलर लगा हुआ है, कूलर मास्टर का लगा हुआ है या फिर कोई लिक्विड कूलर लगा हुआ है अच्छे वाला, तो आप इसको ओवरक्लॉक करें। अदरवाइज़ अगर आपके पास कूलर नहीं लगा हुआ तो नहीं ओवरक्लॉक कर सकते। 35,000 की प्राइस में आ रहा है और 6 कोर और आपको 12 थ्रेड के अंदर ये आपको मिल रहा है। जहाँ तक 35 MB इसके अंदर कैशियर की बात करें तो 35 MB इसके अंदर कैशियर मौजूद है। उसके अलावा जब आप नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करते हैं तो वो बात होती है आपकी रैम्स की। रैम्स मैंने इसके अंदर यूज़ की हैं जी स्किल की, आप कॉर्सेयर वगैरह की भी रैम यूज़ कर सकते हैं, 8GB रैम्स भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन प्राइस कम से कम रखने की मैंने कोशिश की है। ऑलमोस्ट 11,000 रुपये के अंदर आपको रैम मिल जाएंगी। मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि अगर आप 16GB अगर आप अपनी रैम रख रहे हैं तो डुअल चैनल में लें, क्योंकि एक चैनल की जब ज़रूरत नहीं होती तो वह नहीं चल रहा होता। अगर आपको ज़रूरत ज़्यादा होती है तो दूसरा चैनल ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाता है। लेकिन अगर आप सिंगल यूज़ करते हैं तो उसके ऊपर एक सिंगल स्लॉट के ऊपर एक सिंगल रैम के ऊपर ज़ोर ज़्यादा लग रहा होता है रैम्स का। और या जहाँ तक इस रैम की बात है, ये रैम है 2800 मेगाहर्ट्ज़ तक आपको स्पीड प्रोवाइड करती है। हालांकि ये जो बोर्ड मैंने आपको बताया है, ये बोर्ड 3400 तक जा सकता है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन डेफिनेटली अगर आप ज़्यादा ऊपर जाएंगे तो आपको ज़्यादा प्राइस पे करनी पड़ेगी। बहुत अच्छी रैम है, जी स्किल्स की रैम है। 2 रैम्स इसके अंदर यूज़ की हैं 2800 की, और ये दोनों रैम्स मुझे पड़ी हैं ऑलमोस्ट 11,000 के अंदर। 11,000 में आप रैम लगा सकते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट जो कंपोनेंट इसके अंदर मैंने यूज़ किया है वो है HP की SSD S700 M2। अब क्वेश्चन ये आता है कि नॉर्मल SSD की तरफ क्यों नहीं जा सकते, आपने M2 क्यों यूज़ की है। हालांकि इसकी प्राइस जो है वो 6500 है और आपको 6000 में ऑलमोस्ट 5800 में आपको नई SSD मिल जाती है, वो भी 240 या 250 GB की। लेकिन ये यूज़ करने का मकसद ये है कि इसकी जो स्पीड है वो यानी कि ऑलमोस्ट करीब ही हैं दोनों SSD और जहाँ तक इसकी बात है। लेकिन अगर आप अच्छी परफॉर्मेंस चाहते हैं तो अच्छी चीज़ है कि आप नई टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करते हैं। SSDs पुरानी हो चुकी हैं, दुनिया NVMe पे जा चुकी है, यहाँ तक कि RAID 0 पर भी जा चुकी है जहाँ, लेकिन पाकिस्तान के अंदर तो अभी ये चीज़ें महंगी हैं। लेकिन बेसिक अगर आप चलना चाह रहे हैं तो आप ये 6GB SATA के साथ चल सकते हैं। HP बहुत अच्छी है, M2 आपको मेमोरी प्रोवाइड करती है और मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप इसको UEFI के ऊपर फॉर्मेट करके और विंडो भी UEFI ही इसके अंदर यूज़ करें। ओके, जो नेक्स्ट कंपोनेंट इसके अंदर यूज़ किया गया है वो आपकी बेसिकली पावर सप्लाई है। अगर आपकी पावर सप्लाई नहीं होगी तो आपका सिस्टम नहीं चलने वाला है। इसके अंदर जो पावर सप्लाई मैंने यूज़ की है वो है थर्मलटेक की पावर सप्लाई है ये, जिसकी प्राइस है ऑलमोस्ट 6-7,000 रुपीज़ में ये आपको मिल जाएगी। लेकिन इसकी खासियत ये है कि ये 500 वॉट की पावर सप्लाई है, लेकिन ये RGB है। इसके अंदर जो फ़ैन मौजूद है वो RGB है। और जो लोग इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं, काफ़ी टाइम से जो लोग फॉलो कर रहे होंगे, उनको पता है कि मैं RGB का तो मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, क्योंकि हर चीज़ में मेरे वैसे ही मैं एक्साइट हो जाता हूँ उस चीज़ को देख के। जैसे कि ये केसिंग है, केसिंग भी सारी RGB है, लेकिन पावर सप्लाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर आप किसी अच्छे बिल्ड की तरफ जाना चाह रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप 2080 की तरफ जाना चाह रहे हैं, अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हैं तो डेफिनेटली आपको फिर अच्छी पावर सप्लाई यूज़ करनी पड़ेगी जो ऑलमोस्ट 750 वॉट तक या 800 वॉट तक काम कर जाती है अगर आपने एक GPU चलाना है। लेकिन अगर आप बेसिक बिल्ड की तरफ जा रहे हैं, अगर आपका बजट कम है, तो जैसे कि इसके अंदर मैंने कोशिश ये की है कि कम से कम पैसों के अंदर अच्छे से अच्छा PC बन सके, तो आपके लिए मोर देन इनफ है 500 वाट। ओके, अब बात आ जाती है इसके अंदर ग्राफिक कार्ड की। तो ग्राफिक कार्ड जहाँ तक मेरी अपनी पर्सनली ख्वाहिश थी कि जिस तरह पहले मैंने 9400F के साथ 1660 कार्ड यूज़ किया था NVIDIA का, तो इसके अंदर भी वो यूज़ किया जाए। लेकिन बजट कम होने की वजह से, सिर्फ 1 लाख बजट होने की वजह से, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको तकरीबन ऑलमोस्ट 1 लाख के अंदर आपको पड़ती हैं अगर आप प्लस करते हैं इन सारी चीज़ों को, जो जिनकी मैंने प्राइस आपको बताई है, तो आपका तकरीबन ऑलमोस्ट 1 लाख रुपये तक ये आपका बन जाता है। और फिर उसके बाद आप जब कार्ड इसके अंदर ऐड करेंगे तो कार्ड इसके अंदर जो यूज़ किया गया है वो है 560 कार्ड इसके अंदर मैंने यूज़ किया है, जो कि यूज्ड में मैंने परचेज़ किया है, जो कि जिसकी प्राइस है 12,000, जिसको मैं अपग्रेड करने वाला हूँ इन फ्यूचर 1660 Ti तक, क्योंकि ये पावर सप्लाई इसीलिए यूज़ की गई है 500 वाट की कि अगर फ्यूचर में मैं अपग्रेड करता हूँ कार्ड को तो वो 500 वाट भी उसको सपोर्ट कर सकते हैं। सो दैट्स इट ऑल फॉर इट। अगर जहाँ तक बात है बेंचमार्क्स की या गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो वो वीडियो आपको इन फ्यूचर देखने को मिल जाएगी। अगर रिक्वेस्ट ज़्यादा आती है कि राइजन के साथ
किस तरह की परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रहा है, और फिर मैं कंपैरिजन भी करूँगा इसका 9400F के साथ जो पहले मैंने बिल्ड बनाया था i5 इंटेल के साथ, उसके साथ भी इसका कंपैरिजन करेंगे क्योंकि प्राइस के हिसाब से ऑलमोस्ट सेम ही है। लेकिन जैसे ही कार्ड इसका अपग्रेड हो जाएगा, जो कि देखते हैं नियर फ्यूचर अगर इसको मैं अपग्रेड करता हूं तो फिर उसके बाद इन दोनों का कंपैरिजन भी आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी। लेकिन अभी तो मैं इसके ऊपर गेमिंग एंजॉय करने वाला हूं, आराम से सुकून से इसको टेस्ट करूंगा। 1 हफ्ते 2 हफ्ते के बाद आपको वीडियो देखने को मिलेगी। तो अपने साथ साथ दूसरों का भी ख्याल रखें। दिस इज जुनैद चौधरी, अल्लाह हाफिज़।